हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आनंद और आप देख रहे हैं प्लैनेट ब्लू। कई लोगों के सवाल थे, जैसा कि हर वीडियो के मैं स्टार्टिंग में कहता हूं, सवाल थे मैं जवाब देता हूं। और देखिए, एक बहुत ही कॉमन सा सवाल लोगों का है कि उनका गिनी पिग उनके साथ खेलता नहीं है, शोर नहीं मचाता। जब वो आते हैं तो उनका गिनी पिग कोई भी साउंड नहीं निकालता है। तो देखिए, आप अगर पहली बार गिनी पिग पाल रहे हैं, इससे पहले आपने कभी नहीं पाला, तो कई बार होता है कि जब आप गिनी पिग लेकर आते हैं तो वो आपके घर का इन्वायरमेंट समझता है, वो आपको समझता है और आपकी स्मेल को समझता है। वो एक एक चीज़ जब समझ जाएगा और वो जान जाएगा कि आप उसको जब खाना देते हैं तो खाना कहाँ से आप निकालते हैं, फ्रिज में से, पन्नी में से, गत्ते में से। और फिर उसके बाद जब उसको सब कुछ समझ में आ जाएगा तो आप हल्की सी भी हरकत करेंगे तो आपके गिनी पिग को पता चल जाएगा कि अब खाना आने वाला है, अब कौन आने वाला है और अब मालिक आ रहे हैं, फैमिली का कौन सा मेंबर आ रहा है। और मेरे सभी गिनी पिग्स को खैर ये पता चल जाता है। तो जैसे कि मैं आपको एक लाइव एग्जांपल दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे एक मिनट, जिस गत्ते में, जिस कार्डबोर्ड बॉक्स में मैं यहाँ पे ग्रास रखता हूँ, अभी मैं उसको हल्का सा हिलाऊंगा और उसके बाद आप लोग देखिएगा क्या होता है। ये देखिए, यहाँ कार्डबोर्ड बॉक्स खुलते ही इन लोगों को पता चल गया है कि खाना आने वाला है और ये लोग अब यहाँ पे चिल्लाना शुरू कर दिए हैं। ये देखिए, आपस में खेलना कूदना। ये देखिए, ब्राउनी को भी भूख लग गई है। तो कार्डबोर्ड खुलते ही इन लोगों को पता चल गया। अब मैं अभी भी अगर खाना ना दूं और कार्डबोर्ड को वापस बंद कर देता हूँ, ये देखिए, तो भी इन लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है कि ये कार्डबोर्ड वापस बंद क्यों कर दिया। तो ये जो तरीका है, ये आपकी गिनी पिग को रहते रहते सीख लेगा, उसे समझ में आ जाएगा कि कौन सी चीज़ से क्या होने वाला है। अब जैसा कि मैं आप लोगों को दूसरा एग्जांपल दिखाता हूँ, मैं कोई पन्नी खरखराऊंगा और उसके बाद आप लोग देखिएगा क्या होता है। तो रेडी, देखिए, थोड़ा सा ये लोग शांत हो गए हैं और मैंने यहाँ पे पन्नी भी रख ली है। अब देखिए, मैं यहाँ पन्नी उठाऊँगा जैसे ही, और फिर इन लोगों का क्या रिएक्शन रहेगा। देखिए, पन्नी के भी साउंड से इन लोगों को पता चल गया है कि इसमें कुछ ना कुछ वेजिटेबल, फ्रूट, ग्रास, कुछ ना कुछ निकलेगा। और देखिए, सिर्फ गत्ता खुलने से ये लोग समझ जाते हैं। तो आप लोगों को परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, ये ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे सामने इसको रख रहा हूँ तो इन लोगों को पता चल रहा है। आप जहाँ गिनी पिग रखते हैं वहाँ से कुछ दूरी पर भी अगर आप गत्ते को या पन्नी को खोलेंगे तो ये तुरंत समझ जाते हैं कि आप फूड देने जा रहे हैं। और फिर उसके बाद ये चिल्लाना शुरू कर देते हैं, आवाज़ लगाना शुरू कर देते हैं। तो अगर आप लोगों के साथ कभी ऐसा हुआ हो कि आप अपने गिनी पिग के लिए कुछ लाए हैं और उसने स्मेल से पता कर लिया हो, या पन्नी खोलते ही, बॉक्स खोलते ही, या आपके किचन में जाते ही पता कर लिया हो, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे गिनी पिग्स कई बार ऐसा होता है कि मैं किचन में खीरा काट रहा होता हूँ तो ये चाकू की आवाज़ से समझ जाते हैं कि अब खीरा आने वाला है। तो अगर आप लोगों के साथ भी कभी ऐसा हुआ तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी तो चलिए, इन लोगों को थोड़ी थोड़ी घास दे देते हैं, फिर उसके बाद रात की फीड में इन लोगों को भर भर की घास मिलेगी, जिसको ये बेड बना के सो जाते हैं। तो चलिए, पहले मैं घास दे देता हूँ। तो देखिए, अभी यहाँ पे मैंने सबको घास डाल दी है। अब सब यहाँ पे मज़े में घास खा रहे हैं और अब इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब यहाँ जैसे ही मैं ये गत्ता बंद करता हूँ तो देखा, इन लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये बिल्कुल ऐसे ही आपकी आहट को, आपकी आवाज़ को, आपके उस तरीके को जिससे आप खाना देंगे, पन्नी खरखराना या डब्बा खोलना या फिर किचन में खीरा काटने तक की आवाज़ को ये पहचान जाते हैं। और इसीलिए ये बहुत ही क्यूट और बहुत ही सोशल एनिमल हैं, बहुत प्यारे एनिमल्स होते हैं ये। तो धीरे धीरे ये आपको समझ जाएंगे, आपको पहचान जाएंगे, घबराने की कोई बात नहीं है। तो चलिए, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।